दोस्तों आप देख सकते हैं इस सीलिंग फैन में बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रहा है। तो फ्रेंड आप इसे कैसे रिपेयर कर सकते हैं। रिपेयर करने के बाद इसका जितना भी साउंड था वो साउंड बिल्कुल ठीक हो गया है। तो फ्रेंड अभी आपने करना क्या है, जो सीलिंग फैन में आप देख सकते हैं इसमें 3 नट होते हैं। आपने इसको 3 नट को खोलना है। तो फ्रेंड जी इसको आप नट बहुत ही आराम से ये खुल जाते हैं। तो फ्रेंड जैसे कि मैं नट को खोल लेता हूँ, उसके बाद नट खोलने के बाद फ्रेंड जी इसके वायर है, इसके वायर शाफ्ट के आपने सेंटर में ले आने हैं, ताकि जो इसका बॉडी का इसका कवर है ये बहुत ही आराम से खुल जाए, जो भी वायर है वो कटे ना। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं ये बहुत ही आराम से ये निकल आता है। तो फ्रेंड अभी हम इसको करते हैं साइड में। अभी हमने इसको स्टेटर को निकालना है, ऐसे हल्का सा आपको दबाएंगे तो स्टेटर बहुत ही आराम से ये बाहर आ जाता है। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी जो वायरिंग की हालत है वो वायरिंग की हालत बहुत ही ख़राब हो चुकी है। ये वायरिंग बिल्कुल टूट चुका है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं दूसरे वायरिंग की भी आप देख सकते हैं, उसकी भी बहुत बुरी हालत हो चुकी है। तो फ्रेंड इसके में इसी के कारण ही इसमें जो था भयंकर साउंड आ रहा था। अभी फ्रेंड उसके बाद आपने ये चेक करना है कि जो सीलिंग फैन की जो शाफ्ट होती है वो शाफ्ट में वो प्ले तो नहीं है। जैसे कि ऐसे आप चेक कर सकते हैं, ऐसे आप चेक कर सकते हैं, कई बार ऐसा भी होता है कि शाफ्ट में भी प्ले होती है। तो दोस्तों अभी हम करेंगे क्या, इसके जो है वायरिंग को हम चेंज करेंगे और पुलर की सहायता से। आज हम बताएंगे जो पुलर से है वो वायरिंग कैसे चेंज किए जाते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड आप देख सकते हैं पुलर से आप दोनों वायरिंग निकाल सकते हैं, छोटा वायरिंग भी और बड़ा वायरिंग भी। तो सबसे पहले हम जो वायरिंग है हम निकालने जाते हैं छोटा वायरिंग। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पुलर को आपने ऐसे बिठा लेना है और उसके बाद इसमें आपने जो पत्ती होती है इसको पत्ती को ऐसे आपने इसमें डाल देना है। और उसके बाद जो आप देख सकते हैं इसमें एक होल होता है, उसमें आप ऐसे नहीं कि कोई कील की सहायता से आपने ऐसे लगा लेना है। तो उसके बाद जो आपने नट को टाइट कर देना है। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख रहे हैं आपने नट को टाइट कर देना है। तो उसके बाद आपने करना क्या है, ऊपर से आपने पुलर को पकड़ लेना है और जो उसका नट को आपने टाइट करना है। आप फ्रेंड धीरे धीरे इसको टाइट करेंगे तो वह जो बैरिंग है वो अपने आप वो बाहर आता जाएगा। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं जैसे कि आप टाइट कर रहे हैं उसके बाद आप देख सकते हैं जो उसका वायरिंग है वो बहुत ही आराम से वो बाहर आ गया है। तो फ्रेंड ऐसे ही हम जो है दूसरा बैरिंग को भी हम चेंज करेंगे, उसको भी हम सेम ऐसे ही निकालेंगे। तो फ्रेंड पुलर की आप देख सकते हैं, पुलर के आप इसके 2 सिरे होते हैं, इसके आप छोटा बैरिंग भी और बड़ा बैरिंग भी। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके 2 सिरे होते हैं, आप दोनों सिरे बैरिंग को निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड अभी हम दूसरे बैरिंग को निकालेंगे, उसको भी हम सेम ऐसे ही निकालेंगे। पुलर को इसके ऊपर बिठा लेंगे और जैसे जो पत्ती हमने लगाई थी वो पत्ती भी हम इसके ऊपर लगा लेंगे। तो उसके बाद फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं जो कील की सहायता आपने इसमें लगानी है, जो इसका होल है उसमें डालना है। तो उसके बाद आपने जो है नट को इसको टाइट कर लेना है। तो फ्रेंड जैसे आपने सेम ऐसे ही करना है, जो फ्रेंड बैरिंग बहुत ही आराम से जो है बाहर आ जाते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इसके जो बैरिंग है जो बहुत ही आराम से जो है बाहर आ गया है। तो फ्रेंड अभी आपने करना क्या है, तो अभी फ्रेंड आपने जो इसको नए बैरिंग इसमें लगाने हैं। तो आपने सबसे पहले करना क्या है, जो भी इसमें आपको दिख रहा है जो जिसमें आपने वायरिंग लगाने हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने मार्केट से नए वायरिंग ले आया हूं मैं। तो अभी हम इसमें जो है वायरिंग इंस्टॉल करेंगे। तो वायरिंग जो है इसमें डालना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें आपने थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है, ताकि जो वायरिंग है वो वायरिंग बहुत ही आराम से इसमें बैठ जाए। दोनों बॉडी के आपने इसमें ऑयल लगा लेना है। तो इसको हाथ की सहायता से ऐसे आपने इसको लगा लेना है। इससे होगा क्या कि आपको वायरिंग में इसमें डालते वक्त कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें जो वायरिंग पहले आपने ऐसे रखना है, इसमें बहुत ही आराम से आपने इसको वायरिंग डाल देना है। तो फ्रेंड जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ आपने इसको वायरिंग में कैसे डालना है। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें वायरिंग ने आपको ऐसे इसमें दबा हाथ की सहायता से दबा लेना है। और उसके बाद आपने करना क्या है, जो एक प्लास्टिक का हैमर होता है उससे आपने इसको हिट करना है। जैसे आप इसको हिट करोगे तो जो वायरिंग है जो बहुत ही आराम से ये बैठ जाता है। तो फ्रेंड अभी हमने सेम दूसरे वायरिंग को भी ऐसे करना है। इसके ऊपर हमने बिल्कुल सेंटर में इसको बिठा देना है और उसके बाद हमने हैमर की सहायता से इसको आप हल्का से इसको हिट करेंगे, ये बहुत ही आराम से ये वायरिंग है जो बैठ जाते हैं। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं जो बहुत ही आराम से वायरिंग बैठ गया है। अभी फ्रेंड हमने ये इसको चेक करना है कि जो इसमें शाफ्ट में जो वो प्ले तो नहीं है। सबसे पहले आप वायरिंग में ऐसे डालें, अगर ये बहुत ही आराम से ये बैठ जाता है तो इसकी शाफ्ट में वो प्ले है। तो अभी हम इसकी जो है
प्ले को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले अपने स्टेटर को बाहर निकाल लेना है। तो जैसे कि फ्रेंड आपके पास अगर रेती ना हो, इससे आपने हल्का हल्का रेती से आपने इसको मारना होता ताकि ये थोड़ा सा इसमें कट कट लग जाए। अगर आपके पास रेती नहीं है तो आप ऐसे ब्लेड की सहायता से भी इसको कर सकते हैं। तो फ्रेंड आपने इसको ऐसे इसको हिट करना है, आपने इसको ऐसे जैसे कट कट छोटे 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 कट लगाने हैं। तो फ्रेंड ध्यान ये रखना है कि जो ब्लेड है वो वाइंडिंग पे ना लगे। तो जैसे कि फ्रेंड आप देख सकते हैं, आपने इसको ऐसे कट लगाने हैं। कट जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से कट लग गया। आपने बहुत ही ज़्यादा कट नहीं लगाने हैं ताकि जो है डालने में बहुत दिक्कत हो। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं, अभी हम इसमें चेक करेंगे कि जो कट है वो सही है, मतलब कि शाफ्ट थोड़ी टाइट हुई है कि नहीं हुई है। तो आप देख सकते हैं जो बहुत ही टाइट गया है। तो फ्रेंड ये बहुत ही अच्छे से इसमें बैठ गया है। अभी हम फ्रेंड इसके जो है कवर को है, जो कवर को इसको कवर लगाएंगे और इसको हम बंद करेंगे। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं, आपने सेम जैसे आपने खोला था सेम आपको आपने वैसे ही उसको लगा देना है। तो फ्रेंड जैसे कि आपने इसको सेम ऐसे बिठा देना है और हाथ की सहायता से थोड़ा इसको आपने दबाना है। जैसे कि फ्रेंड मैं दबा रहा हूँ, आपने ऐसे सेम ऐसे आपने दबाना है। तो जैसे दबाने के बाद फ्रेंड आपने जैसे देखना है जो इसके नट है, जो इसके जहाँ पे इसके नट लगते हैं आपने उसको मिलाना है। आप हाथ की सहायता से इसको धीरे धीरे घुमाएंगे तो जो इसके नट आपने उसको मिलाना है। तो फ्रेंड अभी आपने करना क्या है, अभी आपने जो इसके नट है नट को लगा देना है, तीन नट को आपने लगा देना है। तो जैसे कि फ्रेंड मैंने नट लगा दिया, अभी आप इसको हाथ की सहायता से चेक कर सकते हैं इसको। जैसे कि फ्रेंड नट को टाइट कर लेना, फुल टाइट कर लेना है। तो जैसे कि पहले मैं नट को टाइट कर लेता हूँ, वही हम चेक करेंगे इसमें पहले जो सोंड था अभी वो सोंड है कि ख़त्म हो गया। अभी आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा थोड़ा सोंड है, थोड़ा थोड़ा इसमें साउंड आ रहा है। ये फ्रेंड क्यों आ रहा है कि अभी इसको हैमर के साथ हम इसको धीरे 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 हिट करेंगे। जैसे हम इसको हिट करेंगे तो जैसे आप देख सकते हैं ऐसे सारी तरफ से हिट करेंगे, शाफ्ट को थोड़ा थोड़ा हिट करेंगे। अब ये फ्रेंड आपको हम दिखाएंगे, अभी जो इसका साउंड है वो साउंड बिल्कुल ख़त्म हो गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड आप ऐसे बहुत ही आराम से सीलिंग फ़ैन को फिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड जैसे जैसे आपने वायर को जैसे आपने खोला था सेम अपने वायर को वैसे ही आपने वापस उसमें होल में ले आना है। अभी फ्रेंड अब इसके कनेक्शन करेंगे। तो जैसे हमने खोला था वैसे सेम करेंगे। तो फ्रेंड जैसे सबसे पहले हम इसमें कनेक्शन कर लेते हैं, पर कनेक्शन करने से पहले अभी हम चेक करेंगे कि जो इसकी वाइंडिंग है कोई वाइंडिंग को कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई है, वाइंडिंग कोई ख़राब तो नहीं हुई है, जब वाडी शार्ट तो नहीं हुआ है। हम कंटिन्यूटी टेस्टर की सहायता से इसको चेक कर सकते हैं। फ्रेंड जैसे कि मैं चेक कर रहा हूँ सेम आप वैसे ही चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो उसके बाद फ्रेंड आप बॉडी शार्ट भी ज़रूर चेक कर लें। आप जैसे कि आप देख रहे हैं बॉडी शार्ट भी चेक ज़रूर कर लें। उसके बाद फ्रेंड हम इसके जो है कैपेसिटर का जो कवर है उसको हम लगा देंगे। तो उसके बाद फ्रेंड हम इसके कनेक्शन करेंगे। जैसे कि जो रेड वायर है इसका वो मेन वायर है और ब्लैक और येलो वायर है वो इसके कैपेसिटर के हैं। अभी फ्रेंड हम चेक करेंगे कि अभी ये प्रॉपर इसमें जो पहले साउंड आ रहा था वो अभी साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी हम डायरेक्ट इसको 220 वोल्ट देंगे। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं अभी हम इसको डायरेक्ट 220 वोल्ट देंगे। तो आपने सेफ्टी का फुल ध्यान रखना है कोई शॉर्ट सर्किट ना हो। तो जैसे कि फ्रेंड अभी हम इसको सप्लाई देते हैं 220 वोल्ट देते हैं, देखते हैं इसमें साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। फ्रेंड आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ओके है। अगर वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक।